गलती से भी इसको पेड़ की टहनी समझने की गलती मत करना। यह एक पक्षी है। पोटू पक्षी मध्य और दक्षिण अमेरिका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले रात्रिचर पक्षी हैं। वे अपनी डरावनी आवाजों के लिए जाने जाते हैं, जिसके कारण उन्हें कभी कभी बेचारा भी कहा जाता है। पोटू बड़े सिर, विशाल पीली आंखें और भूरे रंग के पंखों वाले होते हैं, जो उन्हें पेड़ों की छाल में छिपने में मदद करते हैं। वे दिन में शाखाओं पर लंबवत सोते हैं और रात में उड़ने वाले कीड़ों का शिकार करते हैं। पोटू पक्षी उल्लू से संबंधित नहीं है, बल्कि वे रातजारी और मेंढक मुख से अधिक निकटता से संबंधित हैं। पोटू पक्षियों की आंखें इतनी बड़ी होती हैं कि वे अंधेरे में भी अच्छी तरह देख सकते हैं। पोटू पक्षी अपने विशाल मुंह का उपयोग कीड़ों को पकड़ने के लिए करते हैं। पोटू पक्षी अपने सिर को 180 डिग्री तक घुमा सकते हैं, जिससे उन्हें अपने आसपास के वातावरण को देखने में मदद मिलती है।